तो आप सभी का स्वागत है मेरे इस नए YouTube चैनल दीपक फार्मेसी पर। इस चैनल पर आपको हम सभी दवाइयों के बारे में जानकारी देते हैं और अच्छे से जानकारी देते हैं, जो किस दवाई को कैसे खाना है, कैसे पीना है, किसके क्या साइड इफेक्ट हैं, कितने में आता है, कहाँ मिलता है। तो चलिए आज अलविदा टॉरक्स अलविदा खांसी सिरप के बारे में आपको बताएंगे कि ये हमारे किस काम आता है, इसमें क्या प्रोपोर्शन मिला होता है, मतलब क्या कॉम्पोजिशन होता है, कितना इसका एक्सपायरी डेट, कितना दिन तक इसका एक्सपायरी डेट रहता है, और कौन सी कंपनी का है और किस काम आता है, किस फायदे के लिए हमारे लिए ये सिरप है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर। टॉरक्स कफ सिरप अलविदा खांसी यह टार्क्यो कंपनी की है। इसमें 100 ml दवा होता है और इसका कंपोजिशन की बात करें तो डिफेनहाइड्रामाइन, HCl, ट्रपिन हाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम स्ट्रेट इन ए फ्लोवर्ड मेथोलेटेड सिरप बेस टॉरक्स कफ सिरप। इसमें ये सब कंपोजिशन होता है। हाइड्रोक्लोराइड जो है 12.5 mg, टेरपिन हाइड्रेट 7.5 mg होता है, अमोनियम क्लोराइड 125 mg, सोडियम स्ट्रेट 55 mg। अच्छा, इसका डोसेज जो है आप इसको लेना कैसे है, तो पूरे दिन में आप 2 से 3 बार ले सकते हैं। हल्का गर्म पानी के साथ, लेकिन गर्म पानी के साथ नहीं ले तो अच्छा, ज़्यादा काम करता है। सिर्फ सूखा दवाई 2 चम्मच सुबह शाम लीजिए, सबसे अच्छा रहेगा। और इंडिकेशन है ड्राई कफ, स्मोकर कफ, वूपिंग कफ, क्रोनिक कफ एंड पोस्ट सर्जिकल कफ। तो ये कफ के लिए एक सिरप है जो हमारे कफ को खत्म करता है। और इसकी रेट की बात करें तो इसका 126 रुपये MRP है। इसका कम से कम 2 साल का एक्सपायरी डेट होता है। और वार्निंग, दिस मेडिकेशन मे कॉज ड्रोनेस इज इन एन ओकेशनल पेटेंट, सच पेशेंट शुड नॉट ड्राइव व्हीकल और ऑपरेट मशीनरी ऑफ 4 to 6 hours after taking the last dose. Recap the bottle tight after its use. अच्छा, इसका वार्निंग है, आप जब भी इसे दवाई को लें तो ड्राइविंग वगैरह ना करें, क्योंकि इसको पीने के बाद थोड़ा सा नशा जैसा, जैसे नींद जैसे आता है, इस वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। तो कुछ गाड़ी वगैरह ड्राइव करते हैं या कोई मशीनरी वगैरह पे आप ऑपरेटिंग वाला कोई काम करते हैं तो आप वो ना करें, उससे परहेज करें। तो सारी जानकारी आपको लगता है लगभग मैंने बता ही दिया है। अगर कोई कमी रह गया तो कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। और कुछ जानकारी, जैसे भी कोई भी दवा का आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट में हमें बताइएगा, हम उसके बारे में अगला वीडियो बनाएंगे। और जितने भी दोस्तों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो, देखा हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।